हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। डी एंड मेडिकल में आपका स्वागत है। वेलकम बैक टू माय चैनल डी एंड मेडिकल। तो चलिए, मेडिकल में आपका स्वागत है। आज बहुत अच्छा दवाई लेकर आए हैं जो कि कहने का बात नहीं है और लाजवाब दवाई है और हर कोई भी जानते होंगे इसके बारे में कि ये क्या दवाई है, जिसका नाम है कोस्कोपिन प्लस। ये आज कोस्कोपिन प्लस के बारे में रिव्यू करेंगे। मेरा डी एंड मेडिकल चैनल है। डी एंड मेडिकल चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइटम को दबा दें और लाइक करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसके बारे में जो हम बताएंगे, इसका क्या यूज है, किस बीमारी में दिया जाता है, किस चीज़ में प्रयोग किया जाता है। इसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे कि इसका जो है रिएक्शन क्या होता है, साइड इफ़ेक्ट क्या होता है। इसके बाद इसका कॉम्बिनेशन बताएंगे कि इसका कंपोजिशन क्या है। कंपोजिशन का मतलब होता है कि इसमें दवाई कौन कौन सी मिलाया गया है, तो इसके बारे में बताएंगे। फिर आगे बताएंगे कि इसका एमआरपी क्या है, इसका क्या दाम है, क्या इसका यूज होता है। ये सब बारी बारी से बताएंगे। मेरा डी एंड मेडिकल चैनल सब्सक्राइब कर लें दोस्तों और बेल आइटम को दबा दें। तो चलिए पहले मैं बीमारी के बारे में बताते हैं कि इस क्या बीमारी में ये इसका प्रयोग किया जाता है। तो चलिए, ये जो आप देख रहे हैं फेफड़ा का फोटो, ये चित्र, सबसे पहले ये फेफड़ा में जो भी कफ, हुकिंग कफ, टीबी वाला खांसी, सर्दी वाला खांसी और टाइफाइड वाला खांसी, हफ्सी वाला खांसी, निमोनिया वाला खांसी, ये कोई भी प्रकार का खांसी में सबसे पहले ये काम करता है। यह बहुत अच्छा काम करता है, जिसका नाम है कोस्कोपिन प्लस सिरप। तो ये कोस्कोपिन प्लस सिरप के बारे में हम बता रहे हैं कि इसका क्या क्या काम होता है। जैसे आपके शरीर में या आपके सीना में कफ जम गया है, कफ जम करके सूख गया है, बहुत ज़ोर से ठाई ठाई की आवाज़ से खांसते हैं, तो आप इसका प्रयोग करेंगे तो ये धीरे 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 गलाएगा। कफ को गला करके आपका जो है ये बाहर निकालने का प्रयास करें। जैसे खांसिएगा तो बलगम निकल जाएगा। तो ये गलाने का और सीना में जो भी कफ सट्टा है उसको साफ करने का इसमें पावर है, क्षमता है, जो कि जिसका नाम है कोस्कोपिन प्लस। तो ये जो हम बता रहे हैं कोस्कोपिन प्लस के बारे में, ये ऐसा खांसी का दवाई है, ऐसा सुंदर खांसी का दवाई है कि हर उम्र वाले आदमी ले सकते हैं, हर कोई इसको ले सकते हैं। किसी भी स्थिति में आप ये खांसी का दवाई ले सकते हैं। जैसे कोई भी प्रकार का एक वो होता है, हुकिंग कफ होता है खांसी का, एक होता है टीबी वाला खांसी, एक होता है जिसको सर्दी खांसी हो गया है, और बेहतरीन काम करता है जिसको निमोनिया हो गया है, जिसको दम्मा कहते हैं, खांसी हो गया है, अपसते कफ बन गया है, पूरा नाक मुंह में झाग आ रहा है, तो आप इस दवाई का प्रयोग करेंगे तो बहुत अच्छा काम करता है गाइस। ये कोस्कोपिन एक ऐसा दवाई है जो कि हर स्थिति में आप ले सकते हैं। तो ये हम अभी जो बताए कि ये हर खांसी में प्रयोग किया जाता है। तो अब जैसे हम लोग देखते होंगे, कहीं गए, कोई सफ़र में जा रहे हैं या कहीं दूषित पानी पी लिए हैं या तो कहीं ठंडा हम पानी पी लिए हैं, ठंडा गर्म की वजह से आपको खांसी होने लगेगा, तो आप इस दवाई का प्रयोग करेंगे तो बहुत अच्छा काम करता है गाइस। जैसे टीबी वाले खांसी, जो खांसते खांसते ब्लड आने लगता है, तो खांसी का एक ही उपाय है कि आप उसको दवाई से, ये कोस्कोपिन सिरप से उस खांसी को कम कर सकते हैं और दबा सकते हैं, जो कि आगे बीमारी बढ़ने से रुक जाएगा या रुक जाता है। तो ये कफ सिरप आप जो ले रहे हैं, लेने के बाद ये आपको महसूस होएगा कि हाँ कितना अच्छा दवाई है,
और कितना सुंदर दवाई है। किसी प्रकार का खांसी सर्दी बुखार जैसे आ रहा है, बहुत दिन से बुखार है, उसमें खांस रहे हैं, पूरा जोर जोर से दम दे करके खांस रहे हैं, पूरा स्पीड से खांस रहे हैं, टॉन्सिल बढ़ गया है उससे खांस रहे हैं, तो आप इसका प्रयोग करेंगे तो बहुत अच्छा काम करता है गाइस। ये जो है कोस्कोपिन, तो ये बीमारी के बारे में जो हम बता रहे हैं, ये एक आप देख रहे हैं कि फेफड़ा में सटने वाले जो भी कफ है उसको ये सटने नहीं देगा, सर्दी को रोक के रखेगा, खांसी बलगम जो भी होता है उसको रोक के रखता है। तो चलिए इसके बारे में जो हम बताए अब बताते हैं कि इसका कंपोजिशन कॉम्बिनेशन क्या होता है, इसमें कौन कौन सी दवाई मिलाया गया है। तो चलिए इसका जो है कंपोजिशन बताते हैं। इसमें देखिए कंपोजिशन यहाँ पे आप देख सकते हैं, क्लोरोफेनेरामाइन, ये क्लोरोफेनेरामाइन सिरप मिलाया गया है, और मैलेट देखिए यहाँ दिया हुआ है, मैलेट IP एंड नोस्कोपाइन, नोस्कोपाइन ऐसे कोस्कोपाइन कहते हैं लेकिन नोस्कोपाइन इसमें कंपोजिशन मिलाया गया है। औरल सस्पेंशन बड़ों को भी दे सकते हैं, बच्चे को भी दे सकते हैं, किसी स्थिति में किसी को भी आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता गाइस। तो ये कंपोजिशन हम कॉम्बिनेशन बताए कि इसमें क्या क्या कंपोजिशन दिया रहता है। तो इसमें जो है मेलिएट है 4 ग्राम और नियोस्प्रिन है 15 ग्राम। तो ये 2 कंपोजिशन और क्लोरोफेनेरामाइन ये मिला करके ये 3 कंपोजिशन से बनाया गया है, जिसका नाम रखा गया है कोस्कोपिन प्लस। तो ये कोस्कोपिन प्लस आप अगर दे रहे हैं किसी भी उम्र में, बच्चा हो या 2 साल का हो या 10 साल का हो या 12 साल का हो या 20 साल का हो, 25 साल का, 80 90 जितने बरस का हो, आप आराम से दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। तो चलिए इसका जो हम बताए अभी कॉम्बिनेशन, ये आप भी समझ गए होंगे और हर कोई पढ़ सकते हैं कि इसमें कॉम्बिनेशन क्या होता है। तो चलिए इसके बारे में हम अब बताते हैं, इसका डोज क्या होता है। डोज इसमें दिया गया है, आप भी देख सकते हैं इसमें डोज की दिया हुआ है। तो हम बता रहे हैं कि डोज इसमें क्या दे, 0.5 ml, जैसे बड़े आदमी को देना है तो 5 ml टू टेकन 3 to 4 टाइम, यानी 5 ml से लेकर के आप 5 से 7 ml 3 टाइम्स चाहे 4 टाइम्स दे सकते हैं। जैसे ज़्यादा खांसी हो गया है तो आप 4 टाइम दे सकते हैं, या कम है तो 3 बार दे सकते हैं, अगर उससे भी कम है तो आप 2 बार दे सकते हैं, सुबह और शाम। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है डेली इन चिल्ड्रंस 12 years एंड एडल्ट, यानी 12 साल तक वाले को भी आप दे सकते हैं। उसको कैसे देना है, 0.5 ml टू 5 ml टू 3 टाइम्स डेली, यानी 2 से 3 बार आपको देना है, सुबह और शाम और दोपहरिया 3 बार आप इसका प्रयोग करेंगे तो बहुत अच्छा काम करता है गाइस। जैसे बड़ा हो गया है, बड़ा आदमी है, हम लोग के जैसा है, तो आप उसको 2 मुन्नन यानी 10 ml 5 ml 3 टाइम 4 टाइम दे सकते हैं। बच्चे को हाफ दे सकते हैं, आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच दोपहर, आधा चम्मच शाम। इसीलिए यहाँ देखिए डोज में लिखा गया है कि आप कैसे देना है, इसको कैसे पिलाना है, और इसमें जो है कहाँ रखना है, इस दवाई को किस स्थान पे रखना है। कहीं भी रखिए लेकिन सूखा जगह पे और ठंडा स्थान में रखिए। यहाँ देखिए दिया गया है 30 डिग्री सेल्सियस के ठंडा में इसको रखना है, क्योंकि ये गर्म हो जाएगा तो फिर ये ख़राब हो जाएगा। और एक बात याद रखेंगे गाइस कि अगर ये दवाई ले रहे हैं तो किसी डॉक्टर से परामर्श ज़रूर लेना है। तो चलिए परामर्श ले करके इस दवाई को लेना है। तो इसका जो है रखने का आसान तरीका है कि कहीं भी ठंडा जगह में ठंडा स्थान पर आप रखेंगे
पानी के जगह पे नहीं रखेंगे, नहीं तो ये रैपर ख़त्म हो जाएगा, इसका एक्सपायरी डेट ख़त्म हो जाएगा, कब बनाया गया है, क्या प्रिंट है, ये सारे ख़त्म हो जाएगा। तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगा देखने में, पढ़ने में। तो चलिए, इसका जो भी हम कॉम्बिनेशन बताए, डोज बताए और हर चीज़ बताए आपको, तो इसके बारे में अब लोग कहता है, हर आदमी बोलता है कि अगर हम ये दवाई यूट्यूब से ले रहे हैं तो क्या हमको पीने से अगर रिएक्शन कर जाएगा तो कोई डॉक्टर भी हमको धोख देगा, हाँ ऐसे दवाई मत लिया करो, ये करो वो करो। लेकिन गाइस, हम ये भी बता रहे हैं कि अगर ये दवाई आपको रिएक्शन कर जाएगा तो उसका संकेत बता देते हैं, उसका लक्षण बता देते हैं, उसका क्या लक्षण होता है रिएक्शन करने के बाद, या साइड इफ़ेक्ट होने के बाद, या दुष्प्रभाव डालने के बाद क्या होता है, इसके बारे में बता देते हैं। तो इसके बारे में देखिए, अगर आप ये पी लिए 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दोपहर, 2 चम्मच शाम, तो आपके शरीर में अगर ये साइड इफ़ेक्ट होने का होगा तो आपके शरीर में दाना दाना हो जाएगा, पित्ती उछल जाएगा, नोचना शुरू कर देगा, सगर जैसे नोचने लगता है, देह छटपट होने लगेगा, तो आप समझ लेंगे कि ये जो है रिएक्शन कर रहा है गाइस दोस्तों। तो इसको जो है आपको छोड़ देना है। और कोई भी एलर्जी रोधी दवाई जैसे भोसेट हो गया, सिटर्जिन हो गया और लिवोसिटर्जिन हो गया, एविल हो गया, कोई भी दवाई लेकर के इसका जो है आप रिएक्शन काट सकते हैं। लेकिन गाइस, रिएक्शन होता नहीं है, बहुत रेयर केस में पाया जाता है इसका रिएक्शन। तो इसका जो हम अभी रिएक्शन के बारे में बताएं, ये भी आप सोच समझ लें कि ये रिएक्शन के बारे में, अगर रिएक्शन हो जाता है तो हमको ये सब दवाई लेकर के ठीक हो जाना है। तो चलिए, इसका MFG डेट बताते हैं। इसका MFG डेट क्या है, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, अक्टूबर 2023 में बनाया है इसका MFG में। MFG का मतलब होता है इस दवाई को कब बनाया गया, जैसे जन्म तिथि होता है उसी तरह का ये जन्म तिथि समझिए, या इसका जो है आप समझिए कि मैन्युफैक्चरिंग डेट, कि ये कब बनाया गया है, कब इसका मैन्युफैक्चरिंग हुआ है। और एक्सपायरी डेट देखिए, यहाँ एक्सपायरी डेट दिया हुआ है। हर कोई, हर आदमी जानते हैं, हर कोई ऐसा आदमी थोड़े जो नहीं पढ़ने जानता है, सब आदमी जानता है पढ़ने के लिए। आप एक्सपायरी देख लें कि एक्सपायरी डेट 2025 तक है, तो अभी बहुत लंबा समय है। और इसका MRP देखिए, पहले था कुछ, अभी कुछ हो गया है, अभी 135 रुपया इसका प्रिंट दाम हो गया है गाइस। तो इसके बारे में हम जितने भी बताएं, लेकिन एक चीज़ करना ना भूलेंगे गाइस, जो कि हमें भी पसंद आएगा और आपके पास भी हर मेडिसिन, हर कोई भी ऐसा हम मेडिसिन के बारे में बताएंगे या ऐसे बताएंगे, तो आपके पास ये सारे वीडियो सबसे पहले जाएगा, जिसका नाम है सब्सक्राइब करना, बेल आइटम को दबाना और लाइक करना गाइस, जो कि सारे वीडियो आपके पास जाएगा और आप देख करके कॉम्बिनेशन से आप किसी भी प्रकार से दवाई लेकर खा सकते हैं। तो चलिए, इसके बारे में हम बताए हर बात, लेकिन एक बात हम अभी नहीं बताए हैं, जो कि अभी बताएंगे और आप भी सुनेंगे, पूरा वीडियो देखेंगे, पूरा वीडियो देखेंगे तब इसके बारे में समझ में आएगा कि हाँ, ये कोस्कोपिन क्या चीज़ है। तो आप एक चीज़ हम बताने जा रहे हैं कि यह देखिए कंपनी कौन सी है और कितना अच्छा, कितना सुंदर, कितना लाजवाब कंपनी है, जिसका कि कोई मोल नहीं है। ऐसे तो कफ सिरप बहुत तरह का बनाता है, बहुत तरह का मिलता है, हर चीज़ हर तरह का मिलता है, लेकिन यह कफ सिरप आप ले कर के देखें, पी कर के देखें, खा कर के देखें कि इसका क्या काम है, कैसा वर्क है। इसके बाद हमें कमेंट करके कहें कि हाँ, अच्छा दवाई है या नहीं है। तो देखिए, इसमें शॉर्ट नाम दिया गया है BE है, इसमें BE कंपनी, इसका मतलब
बायोलॉजिकल ई लिमिटेड, ये कंपनी बायोलॉजिकल ई कंपनी जैसे लिमिटेड है, तो ये मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग यही कर रहा है। तो इतना बात हम बताए गाइस, तो मेरा एक लाइक तो ज़रूर बनता है, एक सब्सक्राइब ज़रूर बनता है। तो चलिए फिर हम आगे वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, नमस्कार, बाय बाय।